कितने? 2000 दे दो। 5000 तेरे पास आ गया, तेरे पीछे कितने रह गए? तेरे को 2000 और दे साहब। अभी ये देखिए माशाल्लाह भाई, बकरी ने अभी एक बच्चा दिया माशाल्लाह, आप चीज़ चेक कर सकते हैं। और तन चड्डा भी आप देखें माशाल्लाह, बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी है। और जो बच्चा दिया है वो ये रहा भाई, ये देखें बच्चा आप चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरती आप इस बच्चे की देखें, बहुत ही आला क्वालिटी का बच्चा है। ये चीज़ चेक करें भाई, ये होती है असल नस्ल वाली बकरी। और ये देखे भाई, ये वो बकरी है टाइम पे 2-2 लीटर दूध वाली है भाई दूध है भाई। रशीद भाई कोई कमी पेशी के साथ हाँ इंशाल्लाह होगी कमी पेशी भाई, चले भाई कमी पेशी हो जाएगी। ये बकरी आप चेक करें भाई माशाल्लाह, बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी आपको दिखा रहे हैं। हवाना आप चेक कर सकते हैं भाई, जंबो साइज की बकरी है। और दांतों में कितनी है? सही आ जाओ भाई दांतों में 4 है भाई। अच्छा भाई शौकीन है, इसके बाद ये वाली बकरी आपको दिखा रहे हैं, दूध वाली बकरियां है माशाल्लाह। आज असल में हम लोग थोड़े फंसे हुए गोरे, मेरा माल बाहर बंदा होता है, आप हर बुध को वीडियो बनाते हो ना, मंडी लगेगी। यही माल इंशाल्लाह आपको कल भी हम दिखाएंगे। पर अभी माल जो है ना देखे सारा थका हुआ है भाई। 1,20,000 रुपए की कीमत हो जाएगी। और माशाल्लाह दो 40 डिमांड है। हाँ बच्चों वाली बकरियां भी है। रशीद भाई ने कहा कि भाई हमारा माल आ चुका है और हम इनकी वीडियो बनाने के लिए आ चुके हैं। बच्चों का एक दफ़ा फिर शौक करे भाई। मंगल का दिन है, रशीद भाई गोट फार्म पे मौजूद है। पहला सौदा मंगल वाले दिन हम आपको बता रहे हैं कि देखते हैं कि ये सौदा कहाँ तक बन रहा है, कितने की गुंजाइश करो, गुंजाइश करो, मोहब्बत मोहब्बत। पट्टे लाला कोई देर साधो हम झूठ नहीं कर, 4 है कोई, हम तेरे को दांतों के अंदर 4 बकरी थी माशाल्लाह भाई। बकरी आप देखे भाई, खूबसूरती देखे भाई। जो फेरा ना फेरा आराम है पूरे 80 की है। नहीं क्या हो गया? रशीद गोट चल भाई, रशीद गोट फार्म के ऊपर सेल हो चुकी है, रशीद गोट फार्म पे माशाल्लाह ये बकरी सेल हो गई है। कसम उठाए वही 3 का मस्ती की जो मैंने बोला था, आराम है। जा प्यारे दुआ मेरे लिए कर जा। चले भाई शौकीन माशाल्लाह भाई, ये बकरी देखिए ये चीज़ हो चुकी है और सेल हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम शौकीनों, एक नई वीडियो के साथ आज आ चुके हैं रशीद गोट फार्म पे। माशाल्लाह भरपूर माल का आपको शौक कराएंगे मक्की चीनी का। और रात को ही माल आया माशाल्लाह, देखिए खुराक के साथ लग चुका है माशाल्लाह। रशीद भाई सामने मौजूद है। रशीद भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक है, तबीयत सेहत ठीक है? रशीद भाई माशाल्लाह कितना माल आया है? 65 माल आया। सारा कौन सी नस्ल का है? सब मक्की चीनी है, बीतल पट्टे बकरियां सब मिक्स है। चले भाई शुरुआत कहाँ से करते हैं? शुरुआत यहाँ से बिस्मिल्लाह करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चले भाई शौकीनों माशाल्लाह ये वाली बकरी देखे माशाल्लाह, खूबसूरत सारी बच्चों वाली है। बच्चे बाहर बंधे हुए बच्चे, इंशाल्लाह सब भाइयों को बाद में दिखाएंगे, पहले बकरियों का शौक करे। चले भाई शौकीनों माशाल्लाह दूध चड्डे वगैरह आपको सब दिखाएंगे, फुल तैयारी पे है। और ये देखें माशाल्लाह भाई, तकरीबन कितने दिन लेगी? ये 2 से 3 दिन का भाई 2 से 3 दिन की कहानी है इस बकरी की माशाल्लाह भाई। आप चेक कर सकते हैं, कान वगैरह जालर वगैरह चेक कर सकते हैं। ये देखे दूध का चड्डा देखे भाई माशाल्लाह, बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी आपको दिखा रहे हैं। मक्का चीनी व्हाइट कलर के आंखों के अंदर मौजूद है। रशीद भाई क्या मांग रहे हैं इस बकरी के? मांगने के तो लाला इसके 1,40,000 है, आपके लिए 1,10,000 भाई 1,40,000 की डिमांड है। और हमारे चैनल के तवस्सुस से क्या नाम है, कोई भी आएगा तो 1,10,000 हो जाएंगे। और इसके बाद रशीद भाई ये वाली जो साथ 2 नर बच्चे फुल जंबो साइज में। अच्छा 2 नर बच्चे। अच्छा भाई 2 नर बच्चे हैं इस बकरी के साथ जंबो साइज में माशाल्लाह। हवाना आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह इस बकरी का भाई, बेहतरीन बकरी है। दांतों में क्या है रशीद भाई? भाई दांतों के अंदर ये 4 है। और डिमांड क्या कर रहे हैं रशीद भाई? 1,60 है मांगने के, आपके लिए 1,40,000 भाई डिमांड 1,60 है और एक कितने में? 1,40,000 में हो जाएगी। और माशाल्लाह और इस वाली बकरी के, इस वाली की बकरी के साथ भी माशाल्लाह भाई एक नर बच्चा है माशाल्लाह। बकरी आप चेक कर सकते हैं, व्हाइट आंखों के अंदर मौजूद है भाई, बेहतरीन किस्म की बकरी है। और हवाना भी आपको चेक करा रहे हैं माशाल्लाह, हवाना चेक करे भाई, बेहतरीन किस्म का दूध वाली बकरी भी आपको दिखा रहे हैं। और बच्चा भी इसके साथ एक ही बच्चा जो है नर है, मादी है, नर है। रशीद भाई दांतों में कितनी है? भाई दांतों के अंदर 4 है। और क्या मांग रहे हैं इसके? भाई 1,30,000 की डिमांड हो रही है भाई। और देने वाली बात कहाँ तक आएगी? 1,10,000 हो जाएंगे। चलो शौकीनों मजीद आपको और बकरियां भी दिखाते हैं जो सामने खड़ी हुई है। रशीद भाई इसके क्या मांग रहे हो? इसके 2 बच्चे हैं भाई, दोनों के साथ 1,20,000 की डिमांड हो रही है इस वाली बकरी की माशाल्लाह। आप चेक कर सकते हो। दांतों में रशीद भाई, दांतों में 6 और बच्चे नर मादी है।
दोनों नर मादी बच्चे माशाल्लाह भाई। फाइनल कहाँ तक हो जाएगी रशीद भाई? 10 की। भाई 1-10 की ये वो बकरी आपको मिल जाएगी ये जंबो साइज भाई। जंबो साइज़ की आपको फुल बकरी दिखा रहे हैं मक्का चीनी की माशाल्लाह। बेहतरीन चीज़ है, खूबसूरती आप देख सकते हैं इस बकरी की। और हवाना भी आपको दिखा सकते हैं, बेहतरीन किस्म का हवाना है। दांतों में कितनी है? 6। दांतों में 6 है। और डिमांड 140। 140 की डिमांड। मादी बच्चा साथ। एक मादी बच्चा 7 है। और देने वाली बात कहाँ तक आई? 120। 120 की आ जाएगी रशीद भाई के पास। ये देखे माशाल्लाह बेहतरीन किस्म की बकरी आपको दिखा रहे रशीद गोट फार्म पे। इसके बाद ये नागरी पाट खीरी। नागरी पट है, खीरी पट है माशाल्लाह। पेवर कानों के अंदर। फुल कानों के अंदर झालर के अंदर मौजूद बता रहे भाई माशाल्लाह। वाइट आंखों के अंदर झालर देखे माशाल्लाह इसका। खीरी बच्ची। खीरी बच्ची है माशाल्लाह। झालर आप चेक कर सकते हैं और हवाना भी आपको दिखा सकते हैं भाई। रशीद भाई अपनी मर्जी के नर से क्रॉस कर सकते हैं। चले भाई अपनी मर्जी से भी आप इसको नर से के क्रॉस कर सकते हैं। रशीद भाई क्या मांग रहे हैं इसके? भाई 110 की डिमांड। रशीद भाई 110 क्यों? ये तो अभी खाली है। अच्छा चीज़ ओरिजिनल है, पंजाब की नस्ल की चीज़ आपको दिखा रहे कराची के अंदर रशीद गोट फार्म के अंदर। रशीद भाई फाइनल कहाँ तक हो जाएगी? भाई 95,000 रुपये की ये बकरी आपको मिल जाएगी माशाल्लाह। बहुत ही फिर भी कमी पेशी हो जाएगी कॉल के ऊपर भी। चले शौकीनों मज़ीद आपको माल का शौक कराएंगे। अच्छा भाई शौकीनों, सब बकरियों के बच्चे यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि लाइन से खड़े हुए हैं। किसी के 2 बच्चे, किसी के 1 बच्चे, पर बच्चों का शौक करे माशाल्लाह भाई। खूबसूरत वाइट आंखों के अंदर ये देखे, ये बच्चा देखे माशाल्लाह। ये बच्चा देखे वाइट आंखों के अंदर मौजूद है। इसके बाद क्या नाम है, वाइट आंखों के अंदर मज़ीद सारी जो है बच्चे वाली बकरियां आपको दिखा रहे हैं और उनके बच्चे आपको दिखा रहे हैं। चीज़ चेक करें भाई। ये तोता फेस के अंदर इसका चेहरा देखे माशाल्लाह। बहुत ही आली क्वालिटी का बच्चा आपको दिखा रहे हैं। ये देखे भाई। उसके बाद ये बच्चे आप देखें माशाल्लाह। इस सेट पे भी ये खूबसूरती का माल आपको दिखा रहे हैं रशीद गोट फार्म पे। उसके बाद मज़ीद सामने आपको दिखा रहे भी। ये चीज़ चेक करें, ये सारा माल जो है रशीद भाई के पास कल आया है। और उसके बाद मज़ीद आपको शौक कराते हैं, आगे की तरफ चलते हैं। दूसरी तरफ आगे अच्छा भाई शौकीन ये बकरी आ चुकी है, वाइट आंखों के अंदर है माशाल्लाह। झालर वगैरह चेक कर सकते हैं, हर चीज़ पॉइंटों के अंदर खूबसूरत बकरी है। और इसके छोटे सिंग के अंदर है भाई माशाल्लाह। नर बच्चा इसके साथ है। और हवाना आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। खूबसूरत बकरी आपको दिखा दी रशीद गोट फार्म पे। रशीद भाई दांतों में क्या है? 4। दांतों में 4 है। डिमांड क्या है रशीद भाई? 140 की डिमांड है। और कहाँ तक छोड़ने का? 120 के अंदर ये आपको मिल जाएगी। मज़ीद भी इसके ऊपर कॉल के ऊपर कमी पेशी हो जाएगी। मज़ीद अंदर की तरफ चलते हैं, इंशाल्लाह आपको भरपूर रशीद गोट फार्म का विज़िट करवा रहे हैं। ये चीज़ चेक करें भाई। जैसे बच्चे आपने देख लिए बाहर, मज़ीद बच्चे बाहर थे और माशाल्लाह ये चीज़ ये बकरी भी आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह भाई। मक्का चीनी है, खाने पीने के अंदर मौजूद है माशाल्लाह। और 3 बच्चों वाली। अच्छा भाई ये वाली बकरी क्या नाम है, दांतों में कितनी है भाई? इसके देखे मुंडे सिंह के अंदर है, सिंह है ही नहीं माशाल्लाह। बहुत ही आला क्वालिटी है। और डिमांड क्या कर रहे हैं 140 भाई? 140 की डिमांड है। फुल तैयारी के अंदर ये बकरी मौजूद है। हवाना आप देख सकते हैं भाई माशाल्लाह। और देने वाली बात कहाँ तक है रशीद भाई इसकी? भाई 120 हो जाएंगे भाई माशाल्लाह। और उसके बाद क्या नाम है ये सामने वाली जो बच्चों वाली है। 3 बच्चों वाली है? 2 बच्चे। अच्छा भाई ये 2 बच्चों वाली है माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें भाई। बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी आपको दिखा रहे हैं। बेहतरीन चीज़ है, खूबसूरत आप देख सकते हैं। रशीद भाई क्या मांग रहे हैं इसकी? 1,20,000 रुपये की कीमत कर रहे हैं। और तीनों के साथ 2 बच्चे हैं। तीनों के साथ 2 बच्चे भाई। 1,20,000 इसके और 1,20,000 इसके। रशीद भाई कहाँ तक छोड़ने का रहा है? 10 की हो जाएगी 2 बच्चों के साथ भाई 2 बच्चों के साथ 110 की हो जाएगी। मज़ीद भी कॉल के ऊपर कमी पेशी हो सकती है। इसके बाद क्या नाम है ये भी देख सकते हैं 110 की ये भी मिल जाएगी। और 2 बच्चे इसके साथ है भाई, कॉल के ऊपर कमी पेशी हो जाएगी। और उसके बाद ये वाली देखे भाई माशाल्लाह, लंबाई देख सकते हैं इस बकरी की माशाल्लाह। फुल हाइट आपके सामने मौजूद है इस बकरी की। वाइट माल उतरा है। अभी ताज़ा माल उतरा है, थका हुआ है भाई, रात को आया हुआ माल है भाई माशाल्लाह। चीज़ चेक करें, खूबसूरती आप देख सकते हैं रशीद गोट फार्म। रशीद भाई क्या मांग रहे हैं इस बकरी के? इसके 110 हो जाएगी। भाई 110 हो जाएंगे फाइनल या फिर भी कमी पेशी कॉल के ऊपर हो जाएगी? खाली ये गब्बर ने क्या है? 2 बच्चे इसके साथ है। और दांतों में ये क्या है रशीद भाई? 6 है। ये भी दांतों के अंदर 6 है भाई। ये दांतों के अंदर जो 6 होती है वो क्या बाज़ लोग बोलते हैं कि ये बूढ़ी हो जाती है, हम क्या कहते हैं? और दूसरा पेट में तो बकरी होती है जॉन 6 दांत। चले भाई शौकीन, जैसे आपने सुन लिया रशीद भाई माशाल्लाह बहुत ही आला किस्म के व्यापारी होते हैं ये। चले आगे और शौक कराते हैं। यहाँ पर एक और आपको बकरियों का फार्म दिखा रहे हैं माशाल्लाह। ये भी रशीद गोट फार्म के ऊपर हम लोग खड़े हुए हैं माशाल्लाह।
बकरियां चेक कर सकते हैं। ये देखिए हर कैटेगरी की हर नस्ल की आपको बकरियां मिलेगी माशाल्लाह। बड़ी नर मादी बकरी दूध वाली गबन तैयार सब इधर मिलेगी इंशाल्लाह। और रशीद भाई रेट कैसे होंगे? 40,000 से लेकर 1.5 लाख रुपए तक चीज। चले भाई शौकीनो बिस्मिल्लाह करें। चले रशीद भाई कहाँ से शुरुआत करते हैं? यहाँ से करें। सारा माल अपना है शौकीन भाई। चले भाई शौकीनो सारा माल अपना है। रशीद भाई ये सामने वाली बकरी का क्या मांग रहे हैं? चीनी पट तैयार है 1,10,000। 1,10,000 रुपए की मक्की चीनी पट तैयार है। और दांतों में चार दांतों में चार है भाई माशाल्लाह। पट का शौक कर सकते हैं। और रशीद भाई ये सामने वाली का सारी तैयार है 1,10 1,10 1,10 1,10 1,20 की भी 1,10 की 1,20। मेरा लिखो जो पसंद आवे स्क्रीनशॉट भेजो। चले भाई 0316 8875 839। अभी आप भाइयों को शॉप कराओ फिर इंशाल्लाह देखते हैं। चले भाई ये बकरी देखिए अगर आपको समझ में आए तो स्क्रीनशॉट लेके इसका भी आप बता सकते हैं रशीद गोट फार्म पे। ये देखें भाई माशाल्लाह ये बकरी देखें भाई बेहतरीन चीज़ें आपको दिखा रहे हैं रशीद गोट फार्म पे। ये चीज़ देखें इसके बाद ये चीज़ देखें भाई माशाल्लाह। जिस भाई को भी समझ में आए तो स्क्रीनशॉट्स लाजमी देना जो बकरी आपको समझ में आ रही हो। ये चीज़ देखे भाई दो बच्चे देने वाली बकरी गबन तैयार है। सारी बकरी गबन तैयार है। रशीद भाई खड़ी करना इनको। ये देखें फुल तैयारी के ऊपर है माशाल्लाह। पेवर मक्की चीनी बकरियां आपको दिखा रहे रशीद गोट फार्म पे। ये देखे हवाने इधर भी खड़ा आगे भी खड़ा। चले भाई दोनों अड़द पे रशीद भाई का माल खड़ा है। हवाने वगैरह आपको दिखा सकते हैं भाई। ये देख खड़ी दुम के अंदर ये बकरी आपको दिखा रहे और सेट पे ये चीज़ चेक कर सकते हैं भाई। रशीद भाई इसकी क्या मांग रहे हैं? इनके 1,10,10 1,10,10,000। ये देखे 1,40,000 ये देखिए 2 लाख। और इसके बाद ये नागरी पाट की क्या मांग रहे हैं? इनके 55 भाई 55,000 रुपये मांग रहे हैं नागरी पाट के माशाल्लाह। और इस वाले के 45 भाई 45,000 रुपये मांग रहे हो। उसमें की इंशाल्लाह कमी पेशी होएगी भाई। और इस मक्की चीनी के भाई इसके 40,000 रुपये मांग रहे हो। उसके बाद क्या नाम है मजीद आपको माल का शौक कराते हैं क्योंकि माल आया हुआ थका हुआ। और इसका रशीद भाई इसके 45 भाई इसके 45 नरे मादी है मादी है खीरी मादी है भाई। और उसके बाद रशीद भाई इसके क्या मांग रहे हैं? इसके 1,10 1,10 और इसके बाद इसकी इसके भी 1,10 और इसकी 90,000। उसके बाद इस वाली माशाल्लाह जंबो साइज जो बकरी 1,30,000 भाई 1,30,000 मक्की चीनी खिलाएगी क्या खिलाएगी? बीतल खिलाएगी भाई माशाल्लाह। और दांतों में 4 खाली है गब्बन क्या बच्चा साथ में ये वाला या कोई और? ये हेरू भाई हमारा इधर होता है। अच्छा भाई हेरू भाई ये सामने होते हैं। जिस भाई को भी समझ में आए तो आप रशीद गोट फार्म पे हेरू भाई के पास आए। ये सारी इसका कल उतरा है माल इसका भी कल उतरा है। ये देखे बच्चे का शौक करे माशाल्लाह बहुत आला क्वालिटी का बच्चा नरे मादी है मादी है भाई। ये माल कब आया? माल कल आया भाई। कितने बजे आया है? कल उतरा है 10 बजे भाई कल 10 बजे उतरा है। ये चीज़ चेक करे भाई माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी का माल। और रशीद भाई के साथ ये मौजूद होते हैं यहाँ पर। ये आप चेक कर सकते हैं भाई हर कैटेगरी का हर जानवर आपको मिलेगा। और उसके बाद ये मक्की चीनी आपको ये दिखा रहे ब्लैक में। ये देखिए हवाना वगैरह आप इसका भी एक बच्चा है। और उसके बाद वो काली बच्ची है भाई। ये देखे भाई ये बच्चे का शौक करे। ये देखे भाई चेहरा देखे बच्चे का माशाल्लाह पेवर चीज़ जिसको कहते हैं। और उसके बाद आपको मजीद ये बच्चे दिखा रहे ये चीज़ देखे जिस भाई को भी जिस भाई को भी समझ में आए तो रशीद गोट फार्म पे आप लोग रब्ता कर सकते हैं। इस वाली बकरी का क्या मांग रहे हो? इसका हाँ इसका एक नर है और 1,20 की डिमांड है। कहाँ तक हो जाएगी? छोड़ देंगे भाई जान 95 की भाई 95 तक आपको ये मिल जाएगी। और उसके बाद ये मक्की चीनी के क्या हो जाएंगे फाइनल? इसका 1,30 मांगता हूँ। 1,30 मांग रहे कहाँ तक छोड़ोगे? 1,00,000 लाख रुपए की छोड़ देंगे। नर मादी बच्चे इसके साथ जो है एक नर मादी है। अच्छा वो मादी है। सामने जो आपको पहले बच्चा बताया था ये चीज़ चेक कर सकते हैं भाई रशीद गोट फार्म के ऊपर। और उसके बाद इस वाली का क्या मांग रहे हो? इसका एक बच्चा है मादी। और डिमांड क्या कर रहे हो इसकी? ये आपको 1,5 की भाई 1,5 की मिल जाएगी। और दांतों में क्या है? ये 4 है। दांतों में 4 है। बच्चा कौन सा है इसके साथ? ये बच्चा भाई इसके साथ ये सामने बच्चा है। डिमांड क्या कर रहे हो? इसका एक से तमाम 1,30 में 1,5 की मिल जाएगी। भाई 1,30 की डिमांड कर रहे हैं 1,5 में ये आपको छोड़ देंगे भाई रशीद गोट फार्म के ऊपर। और उसके बाद ये वाली बकरी का क्या मांग रहे हो? इसके 2 बच्चे हैं नर। इसके 2 बच्चे। नस्ल कौन सी खिलाएगी? ये नागरे में खिलाएगी। दांतों में क्या है? दांतों में ये भी 4 है। कौन से 2 बच्चे इसके साथ? चलो शौकीन है ये 2 बच्चे देखे भाई पेवर चीज़ के बच्चे आपको दिखा रहे हैं इसके साथ। डिमांड क्या कर रहे हैं? दोनों नर है। 1,10 की मिल जाएगी 1,60 मांगते हैं भाई 1,60 की डिमांड कर रहे हैं 1,10 में मिल जाएगी। मजीद भी कमी पेशी हो जाएगी। बच्चे को शौक करे आप माशाल्लाह भाई। ये देखें दोनों नर बच्चे हैं। और चेहरा आप देखें बच्चों का। और इसके बाद इस वाले बच्चे का भी चेहरा आप देखें भाई बहुत ही आला क्वालिटी के
बकरियां आपको दिखा दी रशीद गोट फार्म पे। और उसके बाद ये चीज़ देखें, इसकी क्या मांग रहे हो? अच्छा चले भाई शौकीनो, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। कल बुध का दिन है, बुध वाले दिन जो मंडी लगेगी इंशाल्लाह वो भी आपको कवर करके दिखाएंगे। रशीद भाई ने कॉल की थी कि रात 10 बजे इनके पास जो माल उतरा है उसकी पूरी मुकम्मल वीडियो हमने आपको दिखा दी है। जिस भाई को भी समझ में आए स्क्रीनशॉट लेकर रशीद गोट फार्म पे तशरीफ़ लाएं और अपना सौदा बनाएं। अस्सलामु अलैकुम। अभी ये देखिए माशाल्लाह भाई बकरी ने अभी एक बच्चा दिया माशाल्लाह, आप चीज़ चेक कर सकते हैं। और तन चड्डा भी आप देखें माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी है। और जो बच्चा दिया है वो ये रहा भाई, ये देखें बच्चा आप चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरती आप इस बच्चे की देखें, बहुत ही आला क्वालिटी का बच्चा है। ये चीज़ चेक करें भाई, ये होती है असल नस्ल वाली बकरी की पहचान, वाइट आंखों के अंदर और बड़े चब्बे सिंगों के अंदर मौजूद। और हवाना भी आपको दिखा सकते हैं माशाल्लाह, ये देखें, ये आके देखें माशाल्लाह हवाना अंदर से भी आपको दिखाते हैं। अच्छा भाई शौकीनों, ये चीज़ देखें माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी आपको दिखा रहे हैं, मोटे पेट के अंदर है माशाल्लाह। हवाना देखे भाई। रशीद भाई क्या कहते थे, एक ही बच्चा देगी ये? अल्लाह के हुक्म से 2 अभी और देगी इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से 2 बच्चे रशीद भाई कह रहे हैं कि और देगी। आप देखें भाई माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी है। रशीद भाई क्या डिमांड हो रही है अब इस बकरी के? अभी जी इसकी 160 भाई। 160 क्यों रशीद भाई? माशाल्लाह अभी 3 बच्चे देगी भाई। माशाल्लाह अभी रशीद भाई कह रहे हैं कि फुल जंबो साइज की बकरी है। और ये देखे भाई, ये वो बकरी है टाइम पे 2-2 लीटर दूध वाली हवा भाई दूध चेक, कोई कमी पेशी के साथ। हाँ इंशाल्लाह होगी कमी पेशी भाई चले भाई, कमी पेशी हो जाएगी। ये बकरी आप चेक करें भाई माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी की बकरी आपको दिखा रहे हैं। हवाना आप चेक कर सकते हैं भाई, जंबो साइज की बकरी है। और दांतों में कितनी है? सही आ जाओ भाई दांतों में 4 है भाई। अच्छा भाई शौकीन है, इसके बाद ये वाली बकरी आपको दिखा रहे दूध वाली बकरियां है माशाल्लाह। आज असल में हम लोग थोड़े फंसे हुए गोरे, मेरा माल बाहर बंदा होता है, आप हर बुध को वीडियो बनाते हो ना। जी आज हमने माल बाहर नहीं निकाला, इंशाल्लाह कल बाहर निकले। चले भाई शौकीनों, कल बुध का दिन है, मंडी लगेगी, यही माल इंशाल्लाह आपको कल भी हम दिखाएंगे। पर अभी माल जो है ना देखे सारा थका हुआ है, टूटा हुआ है। ये देखे रात को आया हुआ माल है भाई माशाल्लाह। रशीद भाई कीमत तकरीबन कितनी होगी? कीमत यार आपके लिए मुनासिब है, जो बकरी भी पसंद है ना 1,20,000 भाई 1,20,000 रुपए की कीमत हो जाएगी। और माशाल्लाह दो 1,40 डिमांड है। हाँ बच्चों वाली बकरियां भी है माशाल्लाह, दूध वाली भी बकरी है कुछ, इंशाल्लाह कुछ दिनों के अंदर बच्चे दे देगी। चले भाई रशीद भाई और मज़ीद माल हमारे को दिखाएं और खूबसूरत चीज़ें भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह जितना हो सकेगा। रशीद गोट फार्म पे आज हम आए मंगल वाले दिन, क्योंकि रात को हमारे पास रशीद भाई की कॉल आई थी। रशीद भाई ने कहा कि भाई हमारा माल आ चुका है और हम इनकी वीडियो बनाने के लिए आ चुके हैं। बच्चों का एक दफ़ा फिर शौक करे भाई। माशाल्लाह ये देखिए भाई, जिस बकरी ने अभी नर बच्चा आ गया रशीद गोट फार्म के ऊपर माशाल्लाह आप देख सकते हैं। तीसरा भी आने वाला है जी रशीद भाई। ये देखे भाई डिलीवरी रशीद गोट फार्म पे माशाल्लाह बकरी ने 2 नर मादी आ चुकी है। आप देखते हैं कि तीसरा जो बच्चा आएगा तो वो कौन सा आएगा, जैसे कि आप शौकीनों देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर। और ये बकरी है और हवाना आप देखें बकरी का भाई माशाल्लाह चेक करें, वाइट आंखों के अंदर जालर देखे बच्चों के, अभी से छोटे छोटे जालर नजर आ रहे हैं। और कान चेक करें, वाइट आंखों के अंदर ये बकरी मौजूद है भाई माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी की। 2,000 दे दो, 5,000 तेरे पास आ गया, तेरे पीछे कितने रह गए? तेरे को 2,000 और दे हिसाब किराया वाले को क्या दूंगा, किराया घर से दे देना, घर से नहीं जाएगा क्या, रक्शे वाला क्या रास्ते में छोड़ के देना पड़ा। 7,000 रुपए आ गया। हाँ मंगल का दिन है, रशीद भाई गोट फार्म पे मौजूद है। पहला सौदा मंगल वाले दिन हम आपको बता रहे हैं कि देखते हैं कि ये सौदा कहाँ तक बन रहा है, कितने की बनती है। चले भाई मेहमान इनको नाराज करके नहीं ये खाली हमारे होता था, मैं भाई से नहीं करता। चले कुछ गुंजाइश देखो, कुछ गुंजाइश करो मोहब्बत पट्टे लाला कोई तेरे साथ हम झूठ नहीं करेंगे। 4 है कोई, हम तेरे को दांतों के अंदर 4 बकरी थी माशाल्लाह भाई। बकरी आप देखे भाई, खूबसूरती देखे भाई। जो फेरा आराम है पूरे 80 की है। नहीं क्या हो गया? चल भाई रशीद गोट फार्म के ऊपर सेल हो चुकी है, रशीद गोट फार्म पे माशाल्लाह ये बकरी सेल हो गई है।
ये देखे बस, ये हो गई। चले भाई शौकीन माशाल्लाह, ये देखे भाई सौदा हो चुका है। आप देखो अल्लाह की रजा के लिए रशीद भाई ने देखो वहां से चल कर आया, बोला मेरे अल्लाह की रजा के लिए ये सौदा करने के लिए आया हूँ। मसला ही नहीं है यार। चलो भाई कोई बात नहीं है, पहला सौदा था, कल आपका माल उतरा देखे। चले भाई शौकीन माशाल्लाह, बहुत ही आला क्वालिटी की आपको बकरी दिखा रहे हैं। बोलते हमारे पास 80,000 रुपए नहीं है। कसम उठाए वही 3 कम 80 की जो मैंने बोला था, आराम है, जा जा प्यारे, दुआ मेरे लिए कर, जा। चले भाई शौकीन माशाल्लाह भाई, ये बकरी देखिए ये चीज हो चुकी है और सेल हो चुकी है। मेरे ठिए पे आ जा, बच्चे दिए आधा किलो मिठाई यहाँ लेके मेरे लिए आई है। हमारा ये लालच है। ये बकरी तेरे को कौन देगा? तू किसी कोने में जा भाई कहीं कम से कम ना लाख रुपए की तो ये बकरी है। ये अगर ये कल मंडी में खड़ी होती है, अगर इसके साथ कल मंडी में अगर ये बकरी खड़ी होती तो ये आपको रशीद गोट फार्म में माशाल्लाह भाई सौदा हो चुका है। और ये देखे भाई माशाल्लाह भाई बेहतरीन चीज है, तैयार बकरी 3 से 4 दिन का गेम है माशाल्लाह। हवाना चेक कर सकते हैं भाई। और दांतों के अंदर रशीद भी बता रहे थे कि 4 है ना रशीद भाई, 3 या 4 दिन में इंशाल्लाह भाई के घर पे दिया जाएगा। चले भाई माशाल्लाह, ये देखे भाई लोग यहाँ पर आए हैं। खूबसूरत वीडियो थी मंगल वाले दिन। आपके पास है वो इसको दे दो 10,000। कोई गाड़ी वाला है जानने वाला? हाँ मैं फोन कर देता हूँ। हम पैसे कैसे दिया? अपने